ये देखो सो हे व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक। यार बहुत ज़्यादा गर्मी, तो व्लॉग बनाने का मन नहीं कर रहा था, फिर भी बना रहे हैं यार। अब रूटीन रखने तो बनाना तो पड़ेगा ना डेली व्लॉग। तो पीछे अपने साथ कौन है, ये दो ही बाइकें हैं, तीसरी मतलब दिखाना चाहते बस आएगी व्लॉग में, पर ये हमारे साथ नहीं है। ठीक है, देखो 3 बाइकें हैं, एक तो अपनी बाइक खड़ी है, ठीक है, एक गगन की बाइक है और ये तो किसी और की, ठीक है, इसको तो भूल जाओ। तो आगे गगन वो देखो पीछे है। हाँ भाई, वे दो है मुँह नहाने गया था, कह रहा नहाने जाना था। नहा लिया? अच्छा, वहाँ नहा लेता खड़ के बाहर। नहा क्या है? ये देखो भाई, बस ब्लॉग में कह रहे ये देखो दांत देखो दांत देखो उसके। ओ भाई बाकी चलते हैं यहाँ से, गोप्रो में ठीक ठाक है बैटरी। तो भाई निकलते हैं यहाँ से, पहले बाइक की मार्केट चलते हैं। तो एक पिन लेनी है, पिन सी जो कि कैमरे में लगेगी, तो चलते हैं वो लेते हैं, परचेज़ करते हैं। बहुत गर्मी है यार कसम से, सच्ची बहुत ज़्यादा गर्मी है। काम पे जाए तो मरने वाला ही हो जाता है एक तरीके से, जैसे मरने वाले नहीं हो जाते बंदे। अरे भाई लाइट हो जाएंगी यार। चलो चलो आ जा। है एग्जॉस्ट की आवाज़ तो पूरी आती है इसके। एग्जॉस्ट यार मैं नहीं लगाता, लगा रखा कुछ सब हुआ है। चाह फिर चाह मीन्स अच्छा लगता है फिर। वो देखो, ये देखो भाई आने लगे आरन भाई बड़ा। ओ भाई ये चेक करो भाई, क्या चला रहे हैं। देखो भाई बिना ये गगन शिफ्ट करता डाउन ना, ठा नहीं पटाखा बजता इसका। सैना स्टोर तो जाना है हमने सैना स्टोर पे। सैना स्टोर है, पता नहीं सहरा स्टोर है, ऐसे कुछ है। चला है सहरा था शायद, हाँ सहरा स्टोर था, तो वहीं को जाना है हमने। एकदम नीट एंड क्लीन हो गया, पता क्यों? मोदी की वजह से। यहाँ पे मोदी आया तो ये रोड साफ हो गया, वरना तो ऐसी था। ये रोड देख रहे हो एकदम नया हो गया है। ये देखो अभी भगाने में लगा हुआ है भाई। ऐसे रोड में ना भाई बिल्कुल ही मज़ा आता है। चल तो भाई गगन भाई ओके चलाता है। पुलिस वैसे गोल चक्कर सही नहीं हुआ। इधर करो कितने झटके चलते हैं इधर। पुलिस हर जगह पुलिस, कोई नहीं। आंटी जी उम्र होगी, आप कहाँ घूम रहे हो? चलो आ जा। ओ भाई भाई टाइमिंग बहुत लंबी है। ओ भाई 100 कुछ सेकंड है, तो मैं शॉर्टकट तो पता है, लेफ्ट जाके राइट होना। शॉर्टकट सारे पता है भाई यहाँ पे। ओहो शॉर्टकट सारे पता है हमें। अभी यार कई बंदे ना मतलब सारे सही टाइम पे, मतलब एक टाइम पे सारे फ्री नहीं होते हैं। तो ये नहीं ऐसा ब्लॉग बना ले, तो सब अलग अलग टाइम पे होते हैं फ्री। मैं अलग टाइम पे, ये अलग टाइम पे, वो अलग टाइम पे, तो सारे अलग अलग टाइम पे फ्री होते हैं। तो कोई ना पता, तो आ जाओ गगन। चलते हैं आगे, पहुँचते मिलते हैं यार हिमाचल वाले रोड पे। A few moments later. पेट्रोल खत्म, देख रहा हूँ मिस मार रही है। कर क्या रहा है देखो से कर क्या रहा है ये देखो। ये देखो इस तरह ये पद मार पट पट। कर क्या रहा है देखो भाई, सब कर क्या रहा है।
ओ भाई क्या कर रहा है लड़कियाँ? वो तेरी बहन दी 10 साला कर क्या है वो ये देखो, ये लगी पहाड़ दिखेगा यहाँ पे, बाकी इसको देखो कर क्या रहा है। भाई ये देखो, ये पता कौन सी पैप लेके आया है? ये वाली पैप लेके आया। हाँ जाना कहाँ? पेट्रोल निकालने के लिए वाली पैप ला। अरे अंकल यहाँ पेट्रोल पंप तक ही पहुँचा दे यार। बिरे अंकल ये नहीं काम करना, हम पेट्रोल नहीं कर रहे, आग लग जाएगी। ये अंकल स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। वो बोतल मिल गई गगन, बोतल मिल गई। ओ भाई अंकल ने जुगाड़ कर दिया। पैर में फूंक मारने मिट्टी होगी निकल। हाँ कभी कचरा आ जाएगा। हाँ कचरा आ जाएगा। ये देखो भाई ये तो थे तुम दोनों लाए क्यों नहीं तेल वहाँ से? अरे अंकल यहाँ पे तो पीछे खत्म हो गया, पीछे खत्म हो रखा पेट्रोल पंप पे। खुला नहीं देते हो? और ये खुला देते नहीं, ऊपर से हो गई तो आए हम अभी। पैसे लेंगे निकालने के 100 रुपए। 50 रुपए निकालने के ले रहे भाई, सब पैसे पेट्रोल निकालने के 50 रुपए ले रहे। इसमें तो नहीं, ऐसे मुँह से मत निकाल लो। ऐसे आ जाएगा देखो ना ना। है ना मैंने अपनी पैक बाहर निकाला है। ओहो हाँ ऐसे आना था और कोई चारा नहीं है। चढ़ गया अंकल के, चढ़ गया पकड़ने भाई बंद हो जाएगा। नहीं भाई अंकल के चढ़ गया यार तेल निकाल के। दिमाग में चढ़ेगा जो बहुत देर है ऊपर दिमाग हिला देता है वो। कई बार करना पड़ता है। बस बहुत है ना, एक बोतल पूरी निकाल, पूरी निकाल ले। अब दिक्कत आएगी, पहले ऊपर जाना तुम्हें। अरे ये आगे पेट्रोल पंप आगे। बस हम तो यहीं के रोक लो। ठीक है अंकल, आप ही मिले बस अब ऐसे यहाँ पे, ऐसे बाकी सारे ऐसे ही है। ये लोग तो कोऑपरेट नहीं करता जो। थैंक यू। जाके आप खाने पे आए जो रात को 9 बजे और कोई। ओ यार इसका ना माइक इकट्ठा हुआ था मेरे कैमरे का, एक लोग बना रहा अभी देखा मैंने। बाकी इसकी बोतल, एक बोतल मैंने इसमें तेल डाल दिया है तो हो जाएगा। कोई पूरी ऐसी नहीं है जो सही होगी। या हमारे रिश्ते हुए थे 1 रुपए में हो गया। आजकल भैन जो पूछ ली कितनी तनख्वाह? 40,000। ठीक है 40,000 में तो गुजारा नहीं होता। यही चक्कर है आज के टाइम से। माँ चलाओ सीधा ही गाड़ी। 40,000 में दो जनों का गुजारा। ये चेक करो भाई हिमालय, ये देखो भाई क्या मस्त आ रही है BMW एडवेंचर। ठीक है अंकल जी, चल नजायज तूने अंकल को पेट्रोल पे लुवा दिया। भाई अंकल पेट्रोल निकाल रहे, पाइप देखिए अभी कौन सी थी। अंकल पेट्रोल निकाल रहे, अंकल के मुंह में पेट्रोल चल गया। अंकल की भाई साहब इधर आए थे भाई। दोनों भाई को दिक्कत आ रही है। सो चलते हैं यहाँ से। चल हाँ पकाएगा ये। ओ भाई ये चेक करो। ओ भाई साहब भगा रहा है वो, गाड़ी में पेट्रोल मिल गया है ताही पे जा रहा है वो। अब मेरे में पता नहीं कैसी से आवाज़ आने होती थी, धीरे धीरे ना दिक्कतें से आ जा रही है, पता नहीं क्यों। चेक करो भाई, ओ ये क्लीनिंग पूरी चल रही है, अभी लीड मार रहा अच्छा खासा। यहाँ देख के थोड़ा पुलिस मिल सकती है। ओ भाई मिल क्या, नाका तो नहीं होगा बट पुलिस वाला खड़ा है यहाँ पे। इसने बाजी बंद कर ली, देख रहा है क्या? नहीं, वो यहाँ पे अभी गाय खड़ी थी भाई साहब, जो अभी हम जा रहे थे यहाँ से तब।
चल चल चल। बत्ती बहुत चले काली कार बैठे कार विच मेरे चुन